हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं जीके नॉलेज पॉइंट चैनल। रेलवे में अप्रेंटिस के लिए रिक्रूटमेंट निकाल दी गई है, जिसकी स्टार्टिंग डेट है 20 सितंबर और लास्ट डेट है अप्लाई करने की 20 अक्टूबर। जनरल ओबीसी के लिए 100 रुपये फीस है, जबकि SC ST PH और वुमेन के लिए कोई फीस नहीं है। फॉर्म को अप्लाई करने की मिनिमम एज होनी चाहिए 15 साल और मैक्सिमम होनी चाहिए 24 साल। यहाँ पर दोस्तों आपको कैटेगरी वाइज बताया गया है कि किस पोस्ट के लिए या किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई है। एजुकेशन क्वालिफ़िकेशन की बात की जाए तो अगर आपने 10th क्लास कंप्लीट किया है और ITI का कोर्स कर रखा है किसी भी ट्रेड से रिलेटेड, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब कीजिए जीके नॉलेज पॉइंट चैनल को।